Hello and welcome students. So now we start with the B part of the chapter reflection, which is about the images which are formed in a pair of mirrors. Now how many images will be formed, that will be decided by the mirror and the angle which is between them. Images formed in two inclined mirrors. How are the images? How are they formed? Let me frame it as a question. How are the images formed in case of two inclined mirrors? Now, when we say that it's a mirror, we get plenty of images, multiple images we can get, but it depends upon the location, how the angle is made between the two mirrors. So we can put it as, for an object which is kept somewhere in between two inclined mirrors, that two plane mirrors, what happens is we get many images of the object. अब ये सर क्यों होता है, why do we get many images of the object? The reason for it is because the light rays which are coming after reflection from one mirror, एक mirror में से जो reflection होगा that will fall on the other image, और वो other image के लिए वो object बन जाएगा. So the light rays after reflection from one mirror fall on the other mirror, that is the image which is formed, that is the image formed by one mirror becomes or will now act as an object for the other mirror. Getting it? So this will continue जब तक जितना images मिल सकता है. So what I said was, how are the images formed in an inclined mirror? Inclined mirror, दो mirrors को inclined किया हुआ है, एक को ऐसे रखा हुआ है और दूसरा एक straight रखा हुआ है. तो there is some angle between the baseline. बराबर है. So when such mirrors are kept, for object kept in between, somewhere in between, we get plenty of images. तो क्या होगा, इसका image will fall somewhere over here. चलो इसका image, ये mirror है तो यहाँ पर आया suppose, लेकिन इसका image from this mirror will fall somewhere here. Getting it? So multiple images हो रहा है. For an object kept in between two inclined plane mirrors, we get many images of the object. The light rays after reflection, इसका ये जो point है ना, the light rays after reflection, तो इसका reflection ये जो है उसका रिफ्लेक्शन के बाद में दे फॉर्म एन इमेज ओवर यर, सपोज फ्रॉम वन मिरर फॉल्स ऑन दी अदर मिरर, तो इसका इमेज फॉल्स, ये जो गिरा है इमेज इसका, व्हेन इट फॉल्स ऑन दी अदर मिरर उसका एक परपेंडिकुलर ले लेते, तो इसका इमेज यहाँ पर भी आएगा. अभी ये इसका परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो वी गेट द इमेज हियर, इसका अगर परपेंडिकुलर बनाएंगे तो इसका इमेज विल बी समवेयर हियर. तो फॉरगेट अबाउट ऑल दिस थिंग, खाली इतना याद रखो. सो हाउ द मल्टीपल इमेजेस, एक का इमेज यहाँ पर आया तो दिस विल एक्ट एज एन ऑब्जेक्ट, तो उसका इमेज विल फॉल ऑन द सेकेंड मिरर. नाउ दिस विल एक्ट एज एन ऑब्जेक्ट, तो उसका इमेज विल फॉल ऑन द फर्स्ट मिरर. ये दिस विल एक्ट एज एन इमेज ऑब्जेक्ट नाउ, एंड देयरफॉर इट्स इमेज विल फॉल ऑन द सेकेंड मिरर. सो इस तरह से ऑब्जेक्ट बिकम्स एन इमेज, वही इमेज नाउ बिकम्स एन ऑब्जेक्ट एंड गिव्स अ न्यू इमेज. समझ में आ रहा है? सो देयरफॉर वी गेट मल्टीपल इमेजेस for two inclined mirrors. For an object kept in between two inclined mirrors, we get many images of the object.
द लाइट रेज आफ्टर रिफ्लेक्शन, द लाइट रेज आफ्टर रिफ्लेक्शन ये यहाँ से जा रहा है और रिफ्लेक्ट हो रहा है, फॉर्म फ्रॉम वन मिरर फॉल ऑन द अदर मिरर, यानी कि यहाँ पर गिरा, दैट इज द इमेज फॉर्म बाय वन मिरर, द इमेज विच इज़ फॉर्म बाय वन मिरर एक्स एज एन ऑब्जेक्ट फॉर द अदर मिरर। तो अभी ये इसके लिए ऑब्जेक्ट बन गया, तो ये रिफ्लेक्शन के बाद में वापस से यहाँ पर आएगा, समझ में आ रहा है? सो मल्टीपल इमेजेस आर फॉर्म्ड वन आफ्टर द अदर, ओके? या सो नाउ वी सी वेयर आर दे एक्चुअली लोकेटेड, वेयर आर द इमेजेस लोकेटेड, द इमेजेस यानी ऑब्जेक्ट और इमेज दोनों भी, ये जो भी है, द ऑब्जेक्ट एंड द इमेज, जितना भी इमेजेस है विच आर फॉर्म्ड बाय द टू इंक्लाइंड मिरर्स लाई ऑन द सर्कमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल, आई शो यू डायग्रामेटिकली, डोंट वरी, सर्कल हुज सेंटर कहाँ पर होगा, सेंटर इट लाइज एट द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ द टू मिरर्स एंड द रेडियस इज इक्वल टू द डिस्टेंस ऑफ द ऑब्जेक्ट फ्रॉम द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। Now, how do we correlate it? How do we explain the theory? Here, they have said the object and the image formed by two inclined mirrors lie on the circumference. Two inclined mirrors. Two inclined mirrors. कैसे लूँ मैं? Suppose, two inclined mirrors. Okay. दोनों का रिफ्लेक्टिंग सर्फेसिस अंदर के साइड पे है। द ऑब्जेक्ट एंड द इमेज फॉर्म्ड बाय द टू इंक्लाइंड मिरर्स लाई ऑन द सर्कमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल। सर्कल कहाँ पर बनाओ? सर्कल हुज सेंटर लाइज एट द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ द टू मिरर्स। दोनों मिरर्स कहाँ पर इंटरसेक्ट कर रहा है? यहाँ पर। तो दिस इज योर सेंटर, बराबर है? एंड द रेडियस इज इक्वल टू द डिस्टेंस ऑफ द ऑब्जेक्ट फ्रॉम द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। सपोज यहाँ पर ऑब्जेक्ट ले लिया P, तो दिस डिस्टेंस, ये जो डिस्टेंस है, दिस विल एक्ट एज अ रेडियस। एंड इफ यू ड्रॉ अ सर्कल विथ रिस्पेक्ट टू दिस रेडियस, योर इफ यू ड्रॉ अ सर्कल, तो इसका मतलब इसका जो इमेज है ना, P का इमेज, इट विल बी समवेयर और एनी वेयर ऑन दिस सर्कमफ्रेंस। कहीं पर भी होगा, ये हो गया P' इमेज हो गया, कहीं पर भी P' सो द इमेज फॉर्म्ड विल बी ऑन द सर्कमफ्रेंस ऑफ अ सर्कल। लेकिन कौन सा सर्कल? जिसका सेंटर इज द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ द टू मिरर, दैट इज दिस पॉइंट C, एंड रेडियस इज वॉट? रेडियस इज द डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर टू द ऑब्जेक्ट। गेटिंग इट? यही है थियरी, बराबर? सो द ऑब्जेक्ट एंड द इमेज बोथ ऑफ देम लाई ऑन द सर्कमफ्रेंस, इतना याद रखो। तो ऑब्जेक्ट एंड द इमेज, ये था अपना ऑब्जेक्ट और ये है अपना इमेज। सो द ऑब्जेक्ट, सो वेट अ मिनट, ये है अपना ऑब्जेक्ट एंड दिस इज योर इमेज। सो वॉट वी हैव सीन इज द ऑब्जेक्ट एज वेल एज द इमेज लाइज ऑन द सर्कल और सर्कमफ्रेंस ऑफ द सर्कल, दैट इज द सर्क्यूलर रीजन ऑफ द सर्कल, जिसका सेंटर इज द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ द टू मिरर्स। एंड रेडियस कितना हुआ? रेडियस इज द डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर टू द ऑब्जेक्ट। उसको लेके अगर सर्कल बनाओगे तो यू कैन गेट द पोजीशन ऑफ द इमेजेस। ओके डीलिंग विद सम इम्पॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स एंड दे आर कंडीशंस, दैट इज हाउ द नंबर ऑफ इमेजेस आर फॉर्म्ड।
द नंबर ऑफ इमेजेस. हाउ डू वी कैलकुलेट द नंबर ऑफ इमेजेस विच विल बी फॉर्म्ड व्हेन द एंगल इज गिवन टू यू, बिकॉज इट डिपेंड्स अपॉन द एंगल. द कंडीशन इज द नंबर ऑफ इमेजेस विच आर फॉर्म्ड, इट डिपेंड्स ऑन द एंगल दैट इज थीटा थीटा बिटवीन यस बिटवीन द टू मिरर्स. ओके, तो फर्स्ट आई जस्ट गिव यू द फॉर्मूलास एंड देन वील सी लेटर ऑन द न्यूमेरिकल्स. सो द फर्स्ट वन, द फर्स्ट कंडीशन ओके visible. Okay, the first case, if the angle theta is such that n जो है number of images 360 upon n जब करेंगे upon theta करेंगे then your answer comes out to be odd. If the answer comes out to be odd then there are two conditions, सिमेट्रिकल एंड असिमेट्रिकल. एक तो होता है असिमेट्रिकली, व्हेन इट इज असिमेट्रिकल योर नंबर ऑफ इमेजेस विल रिमेन एन, बट इफ इट इज सिमेट्रिकल देन द नंबर ऑफ इमेजेस will be n minus 1. Now what is symmetrical and asymmetrical? Let us try to understand this. ये होता क्या है? See here, now if the two mirrors are kept, ये दो mirrors मैंने रख दिया, बराबर है? बराबर, suppose ये 10 centimeter है, तो उसका half will be 5 centimeter, तो anywhere between the 5 centimeter, ये 5 centimeter के line के ऊपर कहीं पर भी अगर ऑब्जेक्ट होगा, ऑब्जेक्ट इफ इट इज ऑन द लाइन, ऑन दिस 5 सेंटीमीटर लाइन, दैट इज द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, है ना, ये परपेंडिकुलर और बाइसेक्टर है, इक्वल पार्ट्स है. सो एनी वेयर ऑन द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर अगर ऑब्जेक्ट को रखा देन इट इज सेट टू बी सिमेट्रिकल. समझ रहे हैं? इट इज कॉल्ड सिमेट्रिकल. और दूसरा कैसे होता है? व्हेन द मिरर्स आर प्लेस्ड, और मिरर में ऑब्जेक्ट को कहीं पर भी प्लेस किया, यहाँ से नज़दीक है और यहाँ से दूर है, तो ऑब्जेक्ट इज समवेयर इन बिटवीन बट नॉट ऑन द मिड पॉइंट, नॉट ऑन द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर. समझ में आ रहा है? सो व्हेन इट इज लोकेटेड एनी वेयर एक्सेप्ट द मिड पॉइंट देन इट बिकम्स असिमेट्रिकल. सो दिस इज कॉल्ड एज असिमेट्रिकल. सो जस्ट टू, इट्स नॉट मेंशन इन द टेक्स्ट बुक, फिर भी बता रहा हूँ, सिमेट्रिकल एंड असिमेट्रिकल. सो देर आर टू केसेज व्हेन यू गेट द आंसर एज ऑड आंसर. Okay, just the formulas. The second case is when you get, if n ka answer is 360 upon theta karte ye formula mein, but if you get the answer as even, barabar hai, then directly you have the formula that the number of images is simply n minus 1. Samajh mein aa raha hai? Ekdam simple. Now the third case, an important case, not there in your textbook. If n is equals to 360 upon theta, which gives you the answer which is in fraction or a decimal. Agar answer fraction ya decimal mein aata hai, then the number of images is taken as the whole number in the decimal, whole number in the decimal. For example, अगर मैं लेता हूँ थीटा को 50 लेता हूँ, तो n is equals to 360 upon 50 degree लिया, okay? तो 0, 0 cut, 5, 7 जा 35 and 2 जा 7.2 आया. तो in this decimal, which is the whole number used, the whole number is 7. Therefore, the number of images will be 7. That is your 7 images. This is not there in the textbook, but an extra case
दैट्स वाई हैव रिटन एन इम्पॉर्टेंट पार्ट. बराबर है, समझ में आ रहा है? इज द विजिबिलिटी क्लियर? ओके ओके. सो दिस वॉज द फॉर्मूलाज रिलेटेड टू द नंबर ऑफ इमेजेस विच आर फॉर्म्ड व्हेन द ऑब्जेक्ट इज केप्ट समवेयर इन बिटवीन द टू मिरर्स. आई थिंक द इमेज इज स्टिल नॉट क्लियर. यस ओके, जस्ट कॉपी द फॉर्मूलाज सो दैट वी कैन प्रोसीड विद द प्रॉब्लम्स. ओके लेट अस सी. ओके नाउ सपोज इफ आई टेक एग्जाम्पल फर्स्ट वेयर द एंगल गिवन थीटा बिटवीन द टू मिरर्स इज सपोज 72 डिग्री दिया है, 72 डिग्रीज दिया हुआ है. बराबर है, तो नाउ टू फाइंड द नंबर ऑफ इमेजेस, द नंबर ऑफ इमेजेस, फर्स्ट टू फाइंड द नंबर ऑफ इमेजेस वी फाइंड एन. देयरफॉर एन इज इक्वल्स टू 360 डिग्री अपॉन थीटा, विच मीन्स 360 अपॉन 72 कितना होगा, 36 1 0, 36 2 2 1 2 5. इसका मतलब वी गॉट द आंसर एज 5. देयरफॉर अपने को क्या मिला, एन इज अ 5 विच इज अ ऑड नंबर. नाउ ऑड नंबर के अंदर आई गिव यू टू कंडीशंस, अगर असिमेट्रिकल रहेगा, इफ इट इज अ सिमेट्रिकल देन योर आंसर इज असिमेट्रिकल अगर रहेगा तो फॉर दिस द नंबर ऑफ इमेजेस इज सिंपली एन, मतलब देर आर 5 इमेजेस. ओके बट इफ इट इज सिमेट्रिकल देन योर नंबर ऑफ इमेजेस विल बिकम एन माइनस 1, यानी के 5 माइनस 1, दैट मीन्स यू गेट 4 इमेजेस. गेटिंग इट? ओके ये था फॉर ऑड नंबर. ओके लेट अस टेक अनदर एग्जाम्पल. इफ थीटा इज इक्वल्स टू सपोज 60 डिग्री, सो नाउ योर एन इज इक्वल्स टू 360 अपॉन थीटा, विच गिव्स मी 360 डिग्री अपॉन 60 डिग्री, 0 0 6 6 6. इट देयरफॉर एन इज 6 विच इज एन इवन नंबर. एंड इफ इट इज एन इवन नंबर, यहाँ पर सिमेट्रिकल असिमेट्रिकल नहीं देखना है, इवन नंबर आ गया तो डायरेक्टली द नंबर ऑफ इमेजेस विल बी एन माइनस 1, यानी के 6 माइनस 1 विच गिव्स यू 5 इमेजेस. सो यू आर गोइंग टू गेट 5 इमेजेस. गॉट इट? ओके अभी वी प्रोसीड फर्दर टेकिंग मोर वैल्यूज ऑफ थीटा. ओके टेकिंग एन अनदर थीटा एंगल, इफ थीटा इज इक्वल्स टू 50 डिग्री, जस्ट नाउ आई शोड यू, इफ थीटा इज 50 डिग्री देन एन बिकम्स 360 डिग्री अपॉन थीटा, विच इज 360 अपॉन 50, 0 0 5 7 and 2. सो योर एन इज 3.2 विच इज अ डेसिमल. बराबर है, विच इज अ डेसिमल पार्ट. Therefore, in case of decimal part, what do we take is the number of images is always equals to the whole number in the decimal. Which is the whole number in the decimal? The whole number is 7.2. The whole number is 7. Therefore, there are 7 images. Getting it? Okay. Fourth one. एग्जाम्पल ले लेते वापस से. दिस इज एन एग्जाम्पल मैं खुद से ले रहा हूँ ये सब एग्जाम्पल्स. एक ले देता हूँ, इफ थीटा इज 0 डिग्रीज. ओके सो व्हाट हैपेंस इज एन इज इक्वल्स टू 360 अपॉन थीटा, विच मीन्स 360 अपॉन 0, एनीथिंग अपॉन 0 इज इन्फिनिटी. एंड देयरफॉर यहाँ पर डायरेक्टली वी टेक दैट द number of images is equal to infinite. There are infinite images will be formed. Infinite
इमेजेस विल बी फॉर्म्ड. गेटिंग इट? और क्या ले सकते हैं एंगल? विल टेक द एग्जाम्पल्स फ्रॉम द टेक्स्ट बुक. एट द एंड देर आर सम प्रॉब्लम्स, एक्सरसाइज 7B, फ्रॉम दैट वील डू सम प्रॉब्लम्स. ओके, सो एक्सरसाइज 7B, एक्सरसाइज 7B has a problem, numerical first. State the number of images of the object which is placed between the two mirrors formed in each case when the mirrors are inclined to each other at 90 degrees and 60 degrees. So first question, where A is equals to 90 degree. If A is 90 degree, theta is 90 degree. So what will be N? N will be 360 upon theta. That means it is 360 degree upon 90 degree. Cancellation 0, 0 and 4. 4. That means N is equal to 4, which is an even number. When it is an even number, I told you the number of images will be how much? How many? It will be N minus 1. That is 4 minus 1. That is 3 images will be formed. Getting it? Number of images when the angle is 90 degree. यानी अगर मिरर को इस तरह से अगर प्लेस किया है 90 डिग्री पे, दो मिरर्स को, ये उसका पॉलिश सरफेस है, पॉलिश सरफेस. इफ द ऑब्जेक्ट इज प्लेस समवेयर ओवर हियर, तो उसका एक पी डैश यहाँ से यहाँ, पी डबल डैश, और इसका क्रॉस पी ट्रिपल डैश, 1, 2, 3, 4, मतलब ये ऑब्जेक्ट है और उसका ये 1, 2 और 3 इमेजेस फॉर्म होगा. Getting it? In case of when it is angle is 90 degree, यानी कि perpendicular. Okay. B case. Second question दिया हुआ है, when theta is 60 degrees. If theta is 60 degree, then N is equals to 360 upon theta, which is equals to 360 upon 60. I suppose we have done this. 0, 0. So it comes out to be 6. वापस से 6. Therefore, N is equals to 6, which is an even number. And in case of even number, the number of images is given by N minus 1, yani ke 6 minus 1, which is 5. Therefore we get 5 images. Got it? Learn it with the diagram, with the this thing part, the diagrammatic part. Okay, there is one more question, let me cover up. Yeah, the second question is about an object is placed asymmetrically and symmetrically between two mirrors inclined at an angle of 50 degree. Find the number of images. This I have already done. So, वापस से कर लेते हैं, चलो. So, now, here the angle theta is given to be 50 degree. बराबर है? Image theta given is 50 degrees. So, try to find N. N is equals to 360 upon theta. That is 360 upon 50. Cancellation had given me 7.2. Yani N is equals to 7.2, which is a decimal. Barabar hai? If it is a decimal, I told you, now there are two cases. Chalo, isme bhi do cases aa gaya. First is asymmetrical. Asymmetrical. Now, asymmetrical ke liye, the formula was N. N क्या है? 7.2, बट 0.2 नहीं ले सकते. तो N मतलब यहां पर N क्या लेंगे? अ होल नंबर इन द डेसिमल. तो विच इज अ होल नंबर इन द डेसिमल? द होल नंबर इन द डेसिमल इज 7. इसका मतलब देर आर 7 इमेजेस. बराबर? नाउ सेकेंड केस इज सिमेट्रिकल. अगर सिमेट्रिकल रहेगा तो द फॉर्मूला इज N माइनस 1, यानी कि 7 minus 1, so it becomes 6 images when they are placed symmetrically. Getting it? This is all about the numericals of number of images which are formed when the theta is given to you, the value of theta is provided to you. Okay, so we proceed. Here it is about your 7.12, which is about the images formed in a pair of mirrors which are placed, very important, placed parallel to each other.
Now, what happens in such case when the two mirrors are placed parallel to each other? How many images are formed? Now, say when I say the two mirrors are parallel to each other, they are not intersecting. कहीं पर भी कट नहीं होने वाले हैं, मतलब देयर वोंट बी एनी एंगल. इसका मतलब व्हेन टू मिरर्स आर पैरेलल योर एंगल इज जीरो डिग्रीज. इफ एंगल इज जीरो डिग्रीज देन एज आई सेड जस्ट नाउ लेट अस फाइंड हाउ मेनी इमेजेस आर फॉर्म्ड. सो व्हेन टू मिरर्स आर केप्ट parallel to each other, we take theta is equals to 0 degrees. If theta is 0, therefore n is 360 upon theta, which gives me 360 upon 0. Anything upon 0 is infinity. Infinity means infinite number of images, and therefore we state the statement that for two mirrors which are kept parallel to each other, this is not required now, parallel to each other, an infinite number of images are formed for any object which is kept in between the two mirrors. Okay, so what do you mean by this is we got the answer as infinity. Infinity means infinite number of images. So when two mirrors are kept parallel to each other, an infinite number of images are formed for an object which is kept between them. Just remember, infinite number of images are formed. Okay. If this is true, let me give you a diagram for it. Let us see kahan pe we need a space. This is your polished surface. Two mirrors are taken. The pencil work I'll be showing you while drawing the ray diagrams. I'm going to give you this actual diagrams with the pencil. Kaise properly draw karna hai. This is just for your explanation purpose. Ki jab two mirrors are taken which are parallel to each other, yahan par hum log kya karne wale hai. How the rays travel and how the reflections behave. Let us see. Now, इसमें एक base बना लेता हूँ, एक base line बना लेता हूँ. Okay. Now suppose the object is somewhere over here. P is your object. Getting it? P is your object. So from the object on this mirror, A, M, और इसको mirror को नाम दिया है B. M1 are the two mirrors. Okay, this is B. Okay, so from this, listen carefully. एक एक करके बराबर से समझना. नहीं समझता है तो rewind करो and just go through it again. So from this point, for this mirror, I am drawing incident rays. I told you, always we draw two incident rays. चलो, first incident ray and one more अभी बना लूँ के बाद में बनाऊँ. ओके, ये एक इंसिडेंट हुआ तो उसका रिफ्लेक्टेड ये रहा, ये इंसिडेंट, ये उसका रिफ्लेक्टेड. और एक इंसिडेंट बनाता हूँ, दिस इज योर इंसिडेंट एंड देयरफॉर दिस इज योर रिफ्लेक्टेड. बराबर है, इंसिडेंट और ये रिफ्लेक्टेड. बराबर, तो नाउ दिस रिफ्लेक्टेड इज नॉट गोइंग टू मीट, तो मेक इट टू मीट ऑन दी अदर साइड. तो इसको डॉटेड लाइन करके अलाउ इट टू मीट. तो ये हो गया अपना इमेज वन,
फर्स्ट इमेज फॉर्म हुआ इसका, बराबर है। नाउ फॉर द सेकेंड, फॉर द सेकेंड मिरर, नाउ दिस हैज़ बिकम एन ऑब्जेक्ट, बराबर। तो इसके लिए ये इंसिडेंट रे हो गया, तो उसका अभी रिफ्लेक्टेड रेस बनाएंगे, लेट अस सी। तो इसका अगर रिफ्लेक्टेड रे रहेगा तो वो ऐसे जाएगा, और इसका भी रिफ्लेक्टेड रे ऐसे जाएगा। सो दिस इज़ योर इंसिडेंट, दिस इज़ योर इंसिडेंट, तो ये हो गया रिफ्लेक्टेड। इफ़ दिस इज़ योर इंसिडेंट तो दिस विल बी योर रिफ्लेक्टेड, तो क्या होगा, दे आर नॉट गोइंग टू मीट। सो वॉट आई डू इज़ आई मेक देम टू मीट ऑन दी अदर साइड, दैट इज़ समवेयर आउटसाइड। ओके, ओके, सो ये हो गया अपना सेकेंड इमेज I2। हाँ, अभी इसी का ही, अब ये अगर इंसिडेंट है, अगर ये इंसिडेंट है तो उसका रिफ्लेक्टेड ये होगा, अगर ये इंसिडेंट है तो उसका रिफ्लेक्टेड ये होगा। तो व्हाट विल हैपन इज, इसको थोड़ा बड़ा बना देते हैं, इट विल बी दिस। तो व्हाट विल हैपन इज, अच्छा मैंने क्या बताया, ये इंसिडेंट है तो उसका रिफ्लेक्टेड, इसका रिफ्लेक्टेड कौन सा बताया था, हाँ ये दो रेस। अभी नाउ अगर ये इंसिडेंट है तो ये उसका रिफ्लेक्टेड है, अगर ये इंसिडेंट है तो ये रिफ्लेक्टेड है फ्रॉम द फर्स्ट मिरर। तो नाउ दिस आर नॉट गोइंग टू मीट, तो मेक देम टू मीट ऑन दी अदर साइड, मतलब सपोज डॉट ले लिया पहले ही, क्या हुआ, और एक इमेज फॉर्म हुआ, तो दिस इज़ योर I3, समझ में आ रहा है। सो दिस वे वी कैन गेट प्लेंटी ऑफ इमेजेस, सो I1 पहले मिला, I2 मिला, I3 मिला, लेकिन जितने ज़्यादा इमेजेस मिलेंगे द ब्राइटनेस विल बिकम लेस एवरी टाइम। सो द डायग्रामेटिकली आई हैव एक्सप्लेन यू दैट व्हेन टू मिरर्स आर टेकन एंड द ऑब्जेक्ट इज केप्ट इन बिटवीन, वॉट विल हैपन इज इट विल सफर सो मेनी इंसिडेंसेज एंड रिफ्लेक्शंस, एंड ईच रिफ्लेक्शन विल एक्ट एज एन ऑब्जेक्ट and give you an image every time, बराबर। So the first image I got was over here by this incident and reflected ray meeting on this side. बाद में अभी ये incident है और ये reflected है, तो उसको मिलाया है मैंने यहाँ पर I2। अभी ये incident है और ये reflected है, I made them to meet here I3। Getting it? So this is your two parallel mirrors. अभी इसके अंदर थोड़ा सा note है, तो let me put up the note. Where should I put up the note? इफ़ दिस इज़ अंडरस्टूड, तो फिर मैं रब करके आई पुट अप द नोट ओवर हियर, ये समझ में आ गया है, तो आई पुट अप द नोट, लेट अस सी। द नोट इज़ अबाउट द ब्राइटनेस, अबाउट द ब्राइटनेस, व्हाट हैपेंस इज, द ब्राइटनेस ऑफ द रिमोट, रिमोट यानी जितना ज़्यादा इमेजेस आएगा, दूर का इमेजेस, दैट इज़ द रिमोट इमेजेस, गोज ऑन डिक्रीजिंग और डिमिनिशिंग, दैट इज कीप्स ऑन डिक्रीजिंग इन दियर ब्राइटनेस, डिक्रीजिंग, वाई, बिकॉज एट ईच रिफ्लेक्शन वॉट इज हैपनिंग इज some amount of light is absorbed and therefore not more than few images are seen, getting it, very few images are seen. They will be seen, but they won't be clear. Their brightness decreases and therefore it vanishes ultimately. Okay, this point. And one more point, from the diagram which I have drawn, can you see that all the images are on a straight line? All the images have come on a straight line. ये क्या बताता है? ये क्या बताता है? That all the images that you get
ऑल द इमेजेस दैट यू गेट दे ऑल लाई ऑन द परपेंडिकुलर विच इज ड्रॉन फ्रॉम द बेस ऑफ द ऑब्जेक्ट ऑन द मिरर्स. बराबर है. आई हैव टेकन ये जो ऑब्जेक्ट था. ऑल द इमेजेस लाई ऑन द परपेंडिकुलर. विच परपेंडिकुलर? द परपेंडिकुलर विच इज ड्रॉन फ्रॉम द बेस ऑफ द ऑब्जेक्ट. ये ऑब्जेक्ट का बेस है तो ऑब्जेक्ट के यहां से आई हैव ड्रॉन अ बेस विच इज परपेंडिकुलर टू बोथ द मिरर्स. सो ऑल द इमेजेस विल लाई ऑन दिस परपेंडिकुलर लाइन. समझ में आया? स्लीपिंग लाइन. ओके ओके. मोर ओवर वेर आर दे यूज्ड? यूजेस याद रखो खाली. दे आर यूज्ड इन शोरूम्स एंड ऑल्सो इन बार्बर शॉप. इसका गिव रीजन वगैरह आएगा दैट विल बी डिस्कसिंग इन दिस पार्ट इटसेल्फ. ओके. बार्बर शॉप सच टाइप ऑफ अरेंजमेंट इज यूज्ड. ओके. और कुछ ऐड करना है इसके अंदर से? आउट ऑफ दिस ये जो है ना, ये इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है. प्लेन मिरर जब होता है, प्लेन मिरर व्हेन देयर इज अ, ये सब आ रहा है. ओके. व्हेन यू आर यूजिंग अ प्लेन मिरर ये जो फॉर्म हुआ है उसके अंदर का जो सेकेंड इमेज है, सेकेंड इमेज यहाँ पर है ना, दिस इज द ब्राइटेस्ट ऑफ ऑल द इमेजेस. द सेकेंड इमेज विच इज फॉर्म्ड ड्यू टू रिफ्लेक्शन फ्रॉम द बैक रिफ्लेक्टिंग सरफेस ऑफ अ प्लेन मिरर ऑफ अ प्लेन मिरर इज द ब्राइटेस्ट. याद रखना, ऑब्जेक्टिव के लिए पूछ लेंगे. प्लेन मिरर जब लोगे तो उसका जो रिफ्लेक्शन, ओरिजिनल का जो रिफ्लेक्शन है और रिफ्लेक्शन में से जो इमेज फॉर्म होता है दैट इज योर सेकेंड इमेज. तो सेकेंड इमेज इज ऑलवेज द ब्राइटेस्ट इमेज. गेटिंग इट? तो दिस इज अबाउट व्हेन टू मिरर्स आर प्लेस्ड पैरेलल टू ईच अदर. डोंट वरी अबाउट इट. ये सिर्फ डायग्रामेटिकली एक्सप्लेन किया हुआ है. द प्रॉपर डायग्राम आई एम गोइंग टू गिव यू विद द स्केल एंड प्रॉपर पेंसिल वर्क. ओके ओके. योर नेक्स्ट पार्ट इज अबाउट द 7.13 where the images objects are the mirrors, sorry, the mirrors are placed perpendicular to each other. The mirrors are placed perpendicular to each other. Now I have already solved this in the numerical part. What happens when the mirrors are placed perpendicular to each other? When there's perpendicular, we take the theta angle as 90 degree. Barabar hai? So therefore your n becomes 360 upon theta, yani ke 360 upon 90, which gives me 4. 4 is an even number. When 4 is an even number, we put that the number of images is given as n minus 1, yani ke 4 minus 1, yani ke 3. So in total we are going to get 3 images. समझ में आ रहा है? In total we are going to get 3 images. Okay. So if we are going to get 3 images, the statement for it, for 3 images, okay, that you can write down. फिर भी okay, because I need some space. इसके लिए I'm waiting. लिख देता हूँ, because those who are learning from this video, it will be helpful for them. So for 2 mirrors which are kept perpendicular to each other, three images
आर फॉर्म फॉर एन ऑब्जेक्ट विच इज केप्ट इन बिटवीन देम. ओके, जस्ट टू रिमेंबर, व्हेन केप्ट परपेंडिकुलर थ्री इमेजेस आर फॉर्म्ड. नाउ हाउ आर दे फॉर्म्ड, लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड. इसके अंदर टू हियर दिस आर द टू मिरर्स विच आर हेल्ड परपेंडिकुलर टू ईच अदर 90 डिग्री पे एडजस्ट किया हुआ है. ओके ओके, नाउ द ऑब्जेक्ट इज केप्ट समवेयर. ऑब्जेक्ट इज केप्ट समवेयर, सपोज ऑब्जेक्ट इज केप्ट हियर. ऑब्जेक्ट इज केप्ट हियर, पी इज योर ऑब्जेक्ट. सो व्हाट विल पी डू इज फर्स्ट इट विल थ्रो इंसिडेंट रेस. इट विल थ्रो इंसिडेंट रेस. सो द फर्स्ट इंसिडेंट रे एंड द सेकेंड इंसिडेंट रे. सो दिस इज योर इंसिडेंट एंड दिस इज योर इंसिडेंट रे. आफ्टर इंसिडेंट रे दे विल रिफ्लेक्ट बैक. सो वेन दे आर रिफ्लेक्टिंग बैक, वेन दे आर रिफ्लेक्टिंग बैक, लेट मी ओके, तो इट विल फॉल समवेयर here. ओके, इट इज फॉलिंग समवेयर here. ये है मेरा रिफ्लेक्टेड रे. और दूसरे का भी रिफ्लेक्टेड रे फॉलिंग ओवर here. ये हो गया उसका रिफ्लेक्टेड रे. बराबर है, इंसिडेंट रे, टू इंसिडेंट रेज फ्रॉम P. वन ये इंसिडेंट, उसका रिफ्लेक्टेड, ये इंसिडेंट, उसका रिफ्लेक्टेड. समझ में आ रहा है? ओके, नाउ इफ दिस इज ट्रू तो क्या करेंगे, दिस रेज आर नॉट मीटिंग, तो वॉट यू डू इज मेक देम टू मीट ऑन द अदर साइड. लेकिन उसके पहले आई हैड टोल्ड यू व्हेन देर इज अ सिंगल मिरर एंड अ सिंगल ऑब्जेक्ट उसका इमेज इज फॉर्म्ड ऑन द परपेंडिकुलर लाइन. तो नाउ फॉर दिस इसका इमेज कैन बी डायरेक्टली कंसिडर्ड टू बी फॉलिंग इन दिस डायरेक्शन. ए नीचे की तरफ आ रहा है, नीचे की तरफ, येस, एंड इट विल फॉल एट इक्वल डिस्टेंस एंड दिस विल बी योर P1. So this will be your P1. That is the first image. That is when it is laterally inverted. ये होता है ना, laterally inverted, equal distance पे through the mirror. इसका हम लोग ने incident और reflected नहीं बनाया. We are going according to the textbook. If I draw for each one, it will be a lots of arrows and lots of rays will be drawn. So I am drawing only for one. Okay, that is for P3. I am doing all this thing. Okay. अगर ये हो रहा है, so now this is P1 you have got. Okay, now if I extend this on the other side, it gives me this gives me the second image P2. P1 mil gaya, P2 mil gaya, barabar hai? So two images I have got. Now if the observer is looking from here, he can see that this two rays, ye jo hai na, reflected hai, reflected will act as an object for the second, this mirror, that is OA and OB are the two mirrors. So पहले हम लोग ने जो reflection किया वो OB के ऊपर किया था. Now incident और उसका reflected, now this reflected is going to become an object for OA. तो उसका अभी reflection कैसे जाएगा, तो its reflection is going to be, इट इज गोइंग टू बी, आई एम एडजस्टिंग, मैनिपुलेटिंग कर रहा हूं मैं, ओके, आई हैव मेड अ पॉइंट, मतलब इट इज गोइंग टू बी समवेयर ऐसे जा रहा है, इट इज गोइंग टू बी समवेयर ऐसे जा रहा है, मतलब दिस इज योर इंसिडेंट एंड दिस इज योर रिफ्लेक्टेड रे, दिस इज योर इंसिडेंट एंड दिस इज योर रिफ्लेक्टेड रे. सो वेन अ पर्सन इज ऑब्जर्विंग फ्रॉम योर, he will see the backward moving object, yani ke he will get the image somewhere over here.
ओके सो पी का इमेज पी वन रिफ्लेक्टेड पी टू एंड दिस पी थ्री. कैन यू सी दैट दिस इज अ ओवरलैपिंग ऑफ बोथ पी टू का भी और पी वन का भी, दोनों का भी ओवरलैपिंग है. तो सिंस दिस इज ओवरलैपिंग, रिफ्लेक्शन का रिफ्लेक्शन है, तो ये जो होगा दिस विल बी द ब्राइटेस्ट इमेज. ये टेक्स्ट बुक में कहीं पर भी दिया नहीं है, ध्यान रखो, टेक्स्ट बुक में कहीं पर भी ध्यान नहीं दिया है. तो योर द थर्ड इमेज दैट इज पी थ्री इज द ब्राइटेस्ट इमेज. नाउ इन द टेक्स्ट बुक दे हैव मेड अ ट्राइंगल स्क्वायर एंड दे हैव मेड अ सर्कल. नहीं बनाओगे तो भी चलेगा, ओके फिर भी अगर बनाना है तो फिर एक्सटेंड दिस लाइन, एक्सटेंड दिस लाइन. अभी इसको ज्वाइन करना है तो कर लो, तो इट इज़ गोइंग टू ज्वाइन समवेयर, होने वाला ही है. दिस आई कैन ज्वाइन एंड इवन आई कैन ज्वाइन दिस. स्क्वायर तो बन गया, अभी इसको चाहिए तो एक सर्कल बना लो, सकम सर्कल, बट ज़रूरत तो है नहीं, नो नीड, सर्कल बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है. बट एटलीस्ट दिस डायग्रामेटिक पार्ट, ये दो मिरर दिखना चाहिए और उसका ये रेस दिखना चाहिए. सो हाउ दे आर मीटिंग दैट आई हैव टोल्ड यू, ओरिजिनल ऑब्जेक्ट, उसके वजह से पहले पी से पी डैश मिल गया, पी वन मिल गया, उसका इंसिडेंट और रिफ्लेक्शन से पी टू मिल गया. पी टू जहाँ पर मिला उसका जो रिफ्लेक्टेड रे था इट हैज़ बिकम इंसिडेंट रे एट दिस पॉइंट. तो ये इंसिडेंट है, उसका ये रिफ्लेक्शन है, ये भी एक इंसिडेंट है तो उसका ये रिफ्लेक्शन है, बोथ ऑफ देम मीटिंग एट पी थ्री. सो दिस बिकम्स योर इमेज एंड देयर फॉर सिंस दिस इज एन ओवरलैपिंग इमेज पी थ्री इज योर ब्राइटेस्ट इमेज. गेटिंग इट, दिस इज ऑल अबाउट योर इमेज वेन इट इज ड्रॉन परपेंडिकुलर टू ईच अदर. ओके ओके सो आफ्टर ड्राइंग सो मेनी रे डायग्राम्स अबाउट द टू पैरेलल और मे बी परपेंडिकुलर मिरर्स और इंक्लाइन मिरर्स, वी नाउ गो फॉर द यूजेस ऑफ द प्लेन मिरर. व्हाट आर द यूजेस ऑफ द प्लेन मिरर? नाउ द डिफरेंट यूजेस ऑफ अ प्लेन मिरर. नाउ इन दिस सम आर वेरी शॉर्ट वंस, डायरेक्ट एप्लीकेशन, बट सम ऑफ देम कैन बी आस्क्ड एज गिव रीजन पार्ट. सो आई एम राइटिंग फुल स्टेटमेंट सो यू कैन लर्न आउट फ्रॉम दिस. हियर फर्स्ट ऑफ ऑल अ वेरी सिंपल यूज एज अ लुकिंग ग्लास. मेकअप करना है ना घर पे, यस, लुकिंग ग्लास. सेकेंडली वेरी इंपॉर्टेंट ऑप्टिशियंस इन दी ऑप्टिशियंस रूम जस्ट टू इंक्रीज द इफेक्टिव लेंथ, इंक्रीज द effective length of the room. जिससे क्या होगा, let me explain you. Effective length of the room. इससे क्या होगा, why it is done? It is done by keeping a plain mirror on the front wall and the signboard on the opposite wall. बराबर है, इससे क्या होगा, opposite wall जहां पर patient बैठता है, just behind the पेशेंट. ओके तो इससे क्या हो रहा है, पेशेंट के लिए ये लेंथ डबल हो गया. फॉर द पेशेंट द साइन बोर्ड इज एट नियरली double the length of the room. Means
आई मीन टू से, बराबर से समझो, क्लियरिटी हियर, सपोज दिस इज द डॉक्टर्स रूम, दिस इज द डॉक्टर्स रूम. इन द ऑप्टिशियंस रूम, टू इंक्रीज द इफेक्टिव लेंथ ऑफ द रूम, इफेक्टिव लेंथ ऑफ द रूम, इट इज़ डन बाई कीपिंग अ प्लेन मिरर. ये प्लेन मिरर यहाँ पर रखा हुआ है ऑन वन ऑफ द फ्रंट वॉल, ये फ्रंट वॉल के ऊपर, बराबर है. एंड द पेशेंट इज सिटिंग ओवर हियर, और उसके पीछे एक बोर्ड लगाया हुआ है जिसके अंदर ऑल द अल्फाबेट ए बी सी डी लिखा हुआ रहता है, बराबर है. नाउ इफ दिस बोर्ड इज केप्ट ओवर हियर, तो बिकॉज ऑफ द प्लेन मिरर इट्स इमेज विल बी फॉर्म्ड बिहाइंड दिस, मतलब यहाँ पर कहीं पर इमेज फॉर्म होगा ए बी सी डी, बराबर है. हियर यू कैन सी द इमेज फॉर्म, ओके. तो एक्चुअली द पेशेंट इज लुकिंग एट द अल्फाबेट्स, नॉट एट द शॉर्ट लेंथ, मतलब यहाँ से यहाँ तक नहीं देख रहा है, बट दिस प्लस दिस, मतलब इट बिकम्स डबल द लेंथ. ये डी है तो ये भी डी है, मतलब वॉट एक्चुअली ही इज डूइंग इज ही इज लुकिंग एट अ डबल डिस्टेंस. तो ये इसको बोलते हैं इफेक्टिव लेंथ, नॉट एक्चुअली द रूम इज नॉट बीन एक्सपांडेड, द लेंथ हैज बीन एक्सपांडेड बाई पुटिंग अ मिरर, जिससे ऐसे लगेगा कि द सेम पार्ट हैज इज बिहाइंड द मिरर एंड देयरफॉर द इफेक्टिव लेंथ इंक्रीजेज. इसके लिए लिखा है इट इज डन बाई कीपिंग अ प्लेन मिरर ऑन फ्रंट वॉल एंड अ साइन बोर्ड ऑन द अपोजिट वॉल, इसके अपोजिट वॉल पे, जस्ट बिहाइंड द पेशेंट, पेशेंट के पीछे. फॉर द पेशेंट, अभी पेशेंट के लिए द साइन बोर्ड इज एट नियरली डबल द लेंथ ऑफ द रूम, ये रूम का लेंथ है लेकिन पेशेंट के लिए ये डबल द लेंथ के ऊपर ये बोर्ड दिखाई देगा उसको. समझ में आ रहा है? दैट इज वाई वी यूज अ प्लेन मिरर इन ऑप्टिशियंस रूम. गॉट इट? ओके, नेक्स्ट टाइम जाओगे तो जरा देख लेना बराबर से, डॉक्टर को भी पूछ लेना सर ये ऐसे क्यों रखा है. ओके, विल गिव यू द सेम रीजन. So now this is already explained, so I erase it. Further I need to proceed with the third important one. In barber shop, यहाँ पर भी multiple images चाहिए, आगे भी और पीछे भी. यहाँ पर बैठा है सलून के अंदर, तो here there is a mirror, so he can see in front के कैसे बाल काट रहा है, लेकिन पीछे के बाल कैसे काटे हैं तो he can see from the mirror which is placed behind. Therefore two mirrors are placed, one in front and one behind, so that the person can see the hair in front as well as the behind portion. Getting it? So in the barber shop, for seeing the hair at the बैक ऑफ दी हेड, लेकिन ये कभी दिखाई देगा जब उसका इमेज रिफ्लेक्शन होगा तभी. इसके लिए आगे भी एक मिरर होना चाहिए. सो यर देर आर यर टू मिरर विच आर फेसिंग ईच अदर आर फिक्स्ड, कहां पर? ऑन द ऑपोजिट वॉल, ऑन द ऑपोजिट वॉल. कैसे? एक एट द फ्रंट एंड द अदर एट द बैक ऑफ द व्यूअर, द वन हु गोज इन टू द सैलून, बराबर है. सैलून, सैलून, इट इज कॉल्ड सैलून, सैलून बोलते हैं हम लोग, इट इज कॉल्ड सैलून. या गॉट दिस? देन ये तो हम लोग ने नॉर्मली यूज किया ही है, क्या बोलते हैं इसको, कौन सा सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट एस यू पी डब्ल्यू, यू माइट हैव मेड दिस थिंग पेरिस्कोप. और पेरिस्कोप, बिना पेरिस्कोप टू पैरेलल मिरर्स each inclined at 45 degrees with the
vertical wall are placed facing each other. This is moreover used during the war time or in the submarines. इसमें क्या होता है पता है ना? It is somewhat like this. Here, this is underwater support. What is happening over the air? ये boat के अंदर से देख रहा है. Here at 45 degrees, a mirror is placed. Here also at 45 degrees, and a mirror is placed. So whatever is the object over here, whatever is the object over here, its incident ray falls here. It is reflected in downward direction, and from this mirror it is reflected out again. So from here the observer ka eyes can see the image. समझ में आ रहा है? Underwater the person can see the object. So this is the use of periscope by placing two mirrors parallel to each other. देख रहे हो ना? Parallel है. Two mirrors parallel to each other but at an angle of 45 degrees. This angle is 45 degrees. Okay? This is how the periscope is used in case of submarines के अंदर से, या तो फिर during the war time where the soldiers are in the trenches and from the trenches they lift this periscope and see where the opposite army is. Yes? This is about your periscope. Further, it is about खिलौना called as kaleidoscope. ये तो बनाया होगा, ये भी बनाया होगा, ये तो गेम है, जस्ट ऑर्नामेंटल बोल सकता हूँ. इन अ कैलीडोस्कोप हियर वी आर गोइंग टू प्लेस थ्री प्लेन मिरर्स. Three plane mirrors which are inclined with each other but here at an angle of 60 degree are used. इससे क्या होगा? इसके अंदर if you put small bangle के टुकड़े, small colored bangle pieces are kept between the mirror. You get a beautiful hexagonal means six side hexagonal pattern are seen. बराबर है? और उसको जैसे रोटेट करोगे यू कैन सी डिफरेंट पैटर्न्स और डिफरेंट डिजाइंस. नेक्स्ट इन वेरी इंपॉर्टेंट यूज एवरीडे एप्लीकेशन इन सम ऑफ द विलेजेस लाइक सोलार हीटिंग सन. सोलार एनर्जी इज कन्वर्टेड इन टू केमिकल एनर्जी और इलेक्ट्रिकल एनर्जी. सोलार हीटर डिवाइसेस सच एज सोलार कुकर्स सोलार वाटर हीटर एक्सेट्रा ऑल दिस आर द एप्लीकेशंस. अ प्लेन मिरर इज यूज्ड इन सोलार हीटर्स दिस लाइक दिस. A plane mirror is used why to reflect the sun rays, that is sun rays which are falling are called incident rays, incident light rays. Which light? Sunlight. Light rays from the sun on the substance which is to be heated. Substance to be heated. Getting it? Direct solar cooker. You might have seen this. So these are all the applications or the uses of plane mirror. One by one I have explained you each one with the diagrammatic form. You can just rewind the videos and you can go through it properly.
and can also be asked as a give reason part. That's why I have framed all these sentences one by one properly. Okay, okay. So this ends up with the part B of our reflection. Okay.